दोस्तों, अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई, लाइक एंड सब्सक्राइब करें। चलो जी, मैं अब जा रहा हूँ मछली पकड़ने। चलो जी, अब कांटे के साथ मछली पकड़ूंगा, अब मज़ा आएगा। वाह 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 वाह। चलो जी, इधर बैठकर मछली पकड़ता हूँ। कुछ लगा लूँ इसमें, क्या लगाऊँ समझ नहीं आ रहा। टोपी को साइड पे करता हूँ। चलो जी, ये लो, मैं कांटा फेंक दिया। अब कुछ निकालता हूँ, लगता कुछ फंस गया। ये देखता हूँ क्या फंसा है इसमें। वाह, ये बुड़क रही है। इसमें देखता हूँ कोई चीज़ फंस गई। चलो जी, इसको ये तो छितर है। ओह शिट, ये छितर कैसे फंस गया इसमें? छितर कैसे फंस गया? इसको निकालूं कैसे छितर को? अब मैं क्या, ये लो, मैंने फेंक दिया। छितर नहीं चाहिए मुझे, मछली चाहिए। चलो जी, अब देखता हूँ। ओ, ये क्या फंस गया? ओ स्त्री, ये लोगों ने भी पता नहीं क्या क्या फेंका है तालाब में। मछली पकड़ने के बजाय स्त्री छितर लेकर रहे हैं। चलो, इसको भी फेंक दिया। अब देखता हूँ क्या मिलता है। ये फिश मुझे मिल गई। वाह, वो मैं इसको पकाकर अपनी बिल्ली को खिलाऊंगा। वाह, मज़ा आएगा। चलो जी, इस कांटे को हटा दूं। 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 चलो, टोकरी में रख दी। अब जाने लगा हूँ। चलो, घर में आ गया। अब मैं फ्राईदार में रखूंगा मछली। चलो जी, इधर रख देता हूँ। चलो जी, अब चला देता हूँ। फिश पकेगी, मज़ा आएगा। मज़ा आएगा। चलो जी, हिला देता हूँ। धुआं भी निकल रहा है। वो पक चुकी है फिश। चलो जी, अब अच्छा लगेगा। अब इसको प्लेट में रख दूँ। चलो, ले जाता हूँ। चलो चलो चलो, ये लो, मैं तुम्हारे लिए बिल्ली ले आया फिश। चलो, खाओ अच्छे तरीके से खाओ, मज़े करो मेरे साथ। वाह, अंदर क्यों चली गई? चलो, अंदर बैठ के खानी है। चलो, खा लो, कोई मसला नहीं। बाहर कौन सा बारिश आने लगी है। चलो जी, और कभी बाहर कभी अंदर, ये तो तुम नखरे बहुत करती हो। चलो, ये केक मैंने ओवन में रखे हैं। केक पक रहे हैं। अब केकों को मैं निकालूंगा इसमें से। वाह, अब फ्रिज से मैं कुछ निकालूंगा। चलो जी, ये क्या? वाह, फल काफ़ी ज़्यादा, नीचे भी काफ़ी सामान पड़ा है। ऊपर से निकालता हूँ। ये एक चीज़ मैंने निकाल ली। अब टोकरी में रखता हूँ। दूसरी भी चीज़ निकालता हूँ। ये लो, ये भी खीरा भी मैं निकाल लिया मैंने। ये दूसरे फल भी निकाल लिए। ये लो, ऐसा ऐसा मैं सारे फल ले जाऊंगा। ये लो, रख दिए। सारा सामान मैंने आहिस्ता आहिस्ता करके रख देना है। ये भी, ये लो, कोई चीज़ नहीं छोड़ूंगा। वाह, अब ये केक भी रख देता हूँ इसमें। चलो जी, केक भी रख दिए। चलो जी, अब मैं टोपी पा ली मैंने। चलो, मैं चलता हूँ। मैं जा रहा हूँ। ये ला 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 ला। डॉगी को भी कुछ खिलाऊंगा। चलो डॉगी, क्या खाओगे तुम? हैं? चलो चलो, डॉगी के बच्चे, प्यारे डॉगी, प्यारे, आपकी नाक को पकड़ूंगा। चुम्मी लेने को जी कर रहा है। मुझे ना चाटो। चलो जी, कुछ खा लो। ये केक खा लो तुम। चलो, डॉगी के बच्चे खा लो। ऐसे खाते हैं डॉगी के बच्चे, अच्छे तरीके से खा लो। पेट भर के खाना डॉगी के बच्चे। ये क्या दे रहे हो? ओ, 100 रुपीज़ तुमने मुझे दे दिया। चलो जी, आगे मैं चलता हूँ। आगे किसको खिलाऊँ? ये इसमें देता हूँ। हेलो, कोई है इसमें? आप कुछ खा लें, मुझे तो मुझे पैसे भी दे दें आप। चलो जी, खा लें कुछ। ये लो, खा लो। मैं आपके घर में घुस जाता हूँ। वाह, मुझे मार पड़ रही है। ये तो बिल्ली बहुत खतरनाक है। चलो, ये खा लो बिल्ली। खा लो, सूंघते नहीं है। चलो, आगे मैं जाने लगा हूँ। आगे तोता। वाह, तोता तुम क्या खाओगे? तोते तुम क्या खाओगे?
प्यारे तोते, तुम्हारे बाल भी चेक करता हूँ कितने प्यारे लग रहे हैं, कितने मुलायम है बाल आपके। ये बाल आपके चेक करता हूँ, वाह आपकी चुंजी मैं पकड़ता हूँ। बहुत अच्छे लग रहे हो तोते, आपके ये बहुत प्यारे बाल हैं। दिल करता है मेरे भी हों बाल, ऐसे बाल तो मुझे भी चाहिए। चलो कुछ खा लो बच्चे, ये मैं इधर रख देता हूँ। चलो जी आपके घर से कुछ निकालता हूँ, ये लो मैंने पैसे निकाल लिए, अब मैं जाता हूँ। अच्छा दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ DMS Plus TV को सब्सक्राइब करना ना भूलना और मेरी टी के साथ जुड़े रहें। ओके, अल्लाह हाफिज़।